हेलो एवरीवन। तो जैसे कि ठंडियों का मौसम आ गया है और सबको खांसी और ज़ुकाम हो रहा था, तो मैंने ये एक हैक देखा था, तो मैंने सोचा चलो ट्राई करते हैं, देखते हैं कि ये वर्क करता है या नहीं। तो मैंने एक तड़के पैन में थोड़ा सा गुड़, साथ में अदरक का जूस लेके इसे अच्छी तरह से मेल्ट कर लिया था। साथ में मैंने शहद और काली मिर्च पाउडर और काला नमक डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया जब तक ये आधा ना हो जाए। उसके बाद हम इसे एक पेपर पे निकाल देंगे और जब ये जम जाएगा फिर हम इसे टॉफ़ी की तरह खा लेंगे।